भाई बड़ा खतरनाक नज़ारा है यहाँ का। अभी हम देखो, आपको दिखाऊं, इस पहाड़ से उधर बर्फ ही बर्फ है। वहाँ ऐसे हो रही थी अड़ दम, उल्टा पैर भाग लिया हम लोग। देखो आपको दिखा रहा हूँ, देखो अड़ धम से हुआ इधर, जैसे बादल गरजता है ना, उस टाइप का। अब कोशिश कर रहे हैं नदी किनारे नहीं जाना हमें, ठीक है, जितना भी हो सकता है ऊपर का वो हिसाब से ही चलना है।